हेलो गाइस, आज की वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन मोड ऑफ कैसे करें। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आप सेटिंग का ऑप्शन में जाएं, सेटिंग पे क्लिक करें। सेटिंग पे क्लिक करें तो गाइस आपको साउंड्स पे क्लिक करें। साउंड्स पे क्लिक करने के बाद गाइस सबसे आपको नीचे जाना है। आप देख सकते हैं चार्जिंग साउंड्स एंड वाइब्रेशन। तो गाइस ये हमारा ऑन है, सो ऑफ कैसे करें। तो गाइस हम इजली इसको आइकन को टच करें। तो गाइस ये हमारा चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन मोड ऑफ हो चुका है। तो गाइस ये बहुत इजीली था। तो गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।